Hello guys, welcome back to Smile with Pet, and here we are ready to make you smile. Yes, so this is ये एक unboxing video होने वाली है. We are going to unbox some packages that I ordered for my pets actually. So if you are very new to the channel, actually मेरी first long format video है. So अगर आपको नहीं पता है, then I have 4 pets. 3 of them are birds and I have a dog. मेरे 2 birds जो हैं वो स्पेशल हैं. They have a little problem in their legs and one of them is completely fine, okay. And I have a dog who's in Indie. Like yeah, he was a stray dog and I adopted him. So the first packaging is for my birds. That is it has toys from Jansons Pet Products. I got this for 262 rupees, and yeah, I'll link everything that I got it from Amazon, and I'll link everything for you in the comment section. Sorry, in the description box actually. Sorry. So yeah, the first thing, it has toy. इसमें टॉयज़ थे, 3 टॉयज़ आए थे इसमें एक साथ. 262 रुपीज़ का मिला था मुझे. ऑफ पे 250 का भी मिल जाता है, बट ज़्यादा डिफरेंस नहीं, 12 रुपये का डिफरेंस है. सो द फर्स्ट थिंग वॉज अ स्विंग. एक झूला था, अच्छा था, लकड़ी का बना हुआ था, गुड क्वालिटी झूला. आई लव्ड इट, एवरीथिंग वाज गुड. थोड़ा टेढ़ा था ये झूला, बट यार फाइन, वो फिक्स हो गया, आप उसे हैंग कर सकते हो इसलिए. सेकेंड थिंग वॉज अगेन अ स्विंग जैसा था, झूले जैसा था, जिसमें आपका बर्ड जो है वो बैठ के स्विंग कर सकता है, झूल सकता है. बट इसके संग ही सबसे ज़्यादा इशू मुझे लग रहा है कि है, दैट इज़ इसमें जो बेल लटका रखी है. एक जो बेल्स हैं जिन पे लटका रखी है, जिन सर्कल्स पे, वो सर्कल बहुत ढीले हैं, तो जो बेल है वो बार बार निकल जाती है और बेल नहीं बचेगी. क्योंकि जब मैं स्क्रॉल कर रही थी अमेज़ॉन पे, मैंने इनका प्रोडक्ट देखा, आई वॉज रीडिंग द रिव्यूज़. तो रिव्यू में एक इंसान ने लिखा हुआ था लाइक कि बेल तो बचती ही नहीं है. ऑब्वियसली वो बेल नहीं बचती है, वो सिर्फ शो के लिए, जस्ट टू मेक इट लुक मोर प्रिटी. तो मैं लाइक आपको फिक्स करना पड़ेगा, ये निकल जाएगा बार बार, आपको उसे टाइट करना पड़ेगा ताकि वो नहीं निकले, जैसे मैंने कर लिया है. इवन दो ये तब भी निकल रहा है फाइन, बट मैंने अभी टाइट नहीं करा है उसे. So this was the second product, and like the second toy in the trio. Third one is a ladder, wooden ladder है. सबसे पसंद आया, सबसे ज़्यादा पसंद आया मेरे बहुत को ये, and they loved it. So yeah, it is a good product. Like I found it worth 262 rupees. So the next packaging, a cardboard packaging, again from Amazon, but it's not for my birds, it's for my pet डॉग एक्चुअली. यस, तो ये डॉग के लिए है. एक्चुअली पहले से था वो पेडिग्री बहुत खाता था, पर बीच में ही स्टॉप ईटिंग पेडिग्री. मतलब वो बिस्किट्स लाते थे उसके लिए, वो बिस्किट भी नहीं खाता था, पेडिग्री भी नहीं खाता था, ना बोन्स खाता था, अपनी च्यूई स्टिक्स खाता था, कुछ भी नहीं खाता था. सो वी स्टॉप्ड ऑर्डरिंग इट फॉर देम, बट लेटर वी रियलाइज़ कि नहीं, खिलाना चाहिए उसे हमें थोड़ा थोड़ा. एंड अनदर पॉइंट वॉज नॉट जस्ट हिम, बट इट इज़ वॉज ऑल्सो कि हमारे स्ट्रे डॉग्स जो हमारी गली में जो डॉग्स हैं उनको बहुत पसंद है पेडिग्री. सो वी ऑर्डर्ड अ पैकेट ऑफ पेडिग्री, दैट इज़ 1.2 kg का पैकेट. अडल्ट मीट एंड राइस, या ये उन्हें बहुत पसंद है. मेरे डॉग को नहीं पसंद है, लाइक ही इज़ वेरी मूडी, कभी वो खाता है कभी नहीं खाता है, पर मेरे स्ट्रे डॉग्स को बहुत पसंद है. सो या दे लव दिस, एंड आई थॉट कि अगर मेरा डॉग भी नहीं खाता है पर स्ट्रे डॉग्स तो खा ही लेंगे, तो दे लव इट. सो वैसे भी उनको लाइक खाना ढूंढने में इतने स्ट्रगल करने पड़ते हैं, लाइक कभी खाना मिलता है कभी नहीं मिलता. सो आई पुट, उनको खाना देती हूँ, एंड आई पुट पेडिग्री इन इट, एंड दे लव इट. So I'll link whatever I ordered, I'll link it in the description box for all of you guys. And don't forget to check all other, like मैंने shorts डाले बहुत सारे, don't forget to check it out. Don't forget to like all the videos, comment on all the videos, subscribe to my channel, and I'll bring more videos soon. Thank you.